Good morning to all. Today, we are going to start a chapter called Cost of Capital. First of all, what is cost of capital? So the project cost of capital is the minimum required rate of return on fund committed to the project, which depends on the riskiness of its cash flow. Basically, cost of capital is depends on riskiness of the project. If project is risky, the cost of capital is high, and project is less risky, the cost of capital is risk less. Now, we can understand cost of capital in two way. We can understand cost of capital in two way. Cost of capital is a cost for a company, but it's a return for the investor. There are two way that you can understand the cost of capital. Cost of capital is cost for a company and return, that is required rate of return for the investors. What is exactly the cost of capital is? Exactly the cost of capital is the firm incurred a cost to raise the fund. Firm incurred a cost to raise the fund. That cost is called cost of capital. जब फर्म कोई भी पैसा रेज करती है तो उसके वो पैसा रेज करने के पीछे कितना खर्चा होता है उसको बोलते हैं कॉस्ट ऑफ कैपिटल. सपोज कोई ये प्रोजेक्ट, यहाँ पे प्रोजेक्ट मतलब क्या, तो कंपनी कोई भी बिजनेस के लिए, बिजनेस को एक्सपांड करने के लिए, बिजनेस को नया बिजनेस स्टार्ट करने के लिए, नया यूनिट स्टार्ट करने के लिए अलग अलग तरह से पैसे लेती है. जैसे कि इक्विटी से इश्यू करती है तो हर साल कंपनी का कुछ खर्चा होता है, खर्चा इन टर्म्स ऑफ डिविडेंड, क्योंकि हर साल डिविडेंड पे करना होता है. वो खर्चा, इश्यू करने का खर्चा की बात नहीं कर रहे. ईयर कॉस्ट ऑफ कैपिटल मतलब कैपिटल इश्यू करने का खर्चा की बात नहीं है. ये कौन सा खर्चा है जो हर साल होने वाला है. जैसे कि इक्विटी से इश्यू किया तो हर साल डिविडेंड पे करना पड़ेगा, प्रेफरेंस इश्यू किया तो हर साल डिविडेंड पे करना पड़ेगा, डिबेंचर इश्यू किया तो हर साल इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, और अगर लोन लिया है तो हर साल इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा. ये जो सब खर्चा है उसको बोलते हैं कॉस्ट. किसकी कॉस्ट है ये? कंपनी ने कैपिटल रेज किया है फ्रॉम द मार्केट, दैट कॉस्ट इज कॉल्ड कॉस्ट ऑफ कैपिटल. सो ये कॉस्ट कंपनी के लिए, ध्यान से समझना, ये कॉस्ट कंपनी के लिए खर्चा है, मतलब दैट इज कॉस्ट फॉर कंपनी. बट जो लोग इन्वेस्ट करते हैं उन लोगों के लिए वो क्या है? रिटर्न है. जैसे कि कोई कंपनी 10% इंटरेस्ट देती है डिविडेंड पर, तो वो कॉस्ट ऑफ कैपिटल है डिबेंचर, ठीक है, उसको बोलते हैं कॉस्ट ऑफ डेप्ट. तो वो कॉस्ट है कंपनी के लिए 10%, लेकिन जिसको इंटरेस्ट मिल रहा है उसके लिए तो वो क्या है? रिटर्न है. क्लियर? तो दोनों साइड देखेंगे, लेकिन हम कंपनी के साइड से विचारेंगे, ठीक है. वी आर डिस्कसिंग ऑन द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ कंपनी. Now, firm cost of capital will be overall average required rate of return on the aggregate of investment project. हमको जो sum में पढ़ना है, at the end of sum, हम overall cost of capital पढ़ने वाले हैं by using WACC method, weighted average cost of capital method. ठीक है? तो we have to calculate overall cost of capital. Individually cost of capital नहीं गिनना है. We have to understand WACC, weighted average cost of capital. But अगर आपको WACC समझना है तो आपको individual cost calculate करना आना चाहिए. Individual मतलब equity के अलग से, preference share की, debenture की, ये सब की cost आपको calculate करनी आनी चाहिए. Clear? Now let's start with the formula. First of all, we are going to discuss formula. I hope you know this formula because we already discussed this formula in class, cost of debt. So there are two type cost of debt means agar aap debenture issue karte hain ya bond issue karte hain, company agar debenture aur bond issue karti hai to usko bolte hain cost of debt. Theek hai, company agar debenture aur bond issue karti hai to usko bolte hain cost of debt. Aur do type ke formula hai, debt issued at par matlab irredeemable, aur dusra hai redeemable. चलो, इरिडीमेबल का मतलब ये होता है कि अगर वो जो डेब्ट इश्यू किया है डिबेंचर या बॉन्ड, उसका लाइफ इंफिनिटिव है, परपेक्चुटी, जिसको हम क्या बोलते हैं, परपेक्चुटी, लाइफ इंफिनिटिव है, इन शॉर्ट एन नहीं दिया है, और अगर आपको कॉस्ट ऑफ डेब्ट गिनना है तो आई डिवाइडेड बाई पी. आई मीन्स इंटरेस्ट, पी मतलब प्रेजेंट वैल्यू.
करंट प्राइस, पी का मतलब है करंट प्राइस, अगर एन नहीं दिया है तो, और एन दिया है, अगर सब में एन दिया है तो आपको ये फॉर्मूला यूज करना है, केडी इज इक्वल टू आई दैट इज इंटरेस्ट प्लस एम मैच्योर वैल्यू माइनस प्रेजेंट वैल्यू मतलब करंट प्राइस डिवाइडेड बाय एन, एम प्लस पी डिवाइडेड बाय टू। और हमेशा एक चीज याद रखो, कॉस्ट ऑफ डेट जो होता है वो हमेशा आफ्टर टैक्स ही होता है, मतलब जब भी आप केडी गिनते हो उसमें से हमेशा क्या माइनस कर देना है, टैक्स। This is called cost of debt, KD. Now, cost of preference is KP. ठीक है? ये भी फॉर्मूला हमने डिस्कस किया है। KP में भी दो टाइप के होते हैं, irredeemable and redeemable. Irredeemable का मतलब अगर सम में N नहीं दिया है तो ये सेम फॉर्मूला आएगा, KP is equal to D divided by P0. यहाँ पर क्या था, I divided by P0 था, वहां पे क्या आएगा, D divided by P0. यहाँ पर क्या था, देखो cost of debt में interest, that is I divided by P0. और प्रेफरेंस में क्या होता है, डी डिवाइडेड बाय पी जीरो, अगर एन नहीं दिया है तो। अगर एन दिया है सम में तो केपी, सॉरी दिस इज केपी, केपी इज इक्वल टू डी प्लस एम माइनस पी डिवाइडेड बाय एन और एम प्लस पी डिवाइडेड बाय टू। सेम फॉर्मूला, यहां पर आई की जगह पे क्या हो जाएगा, डी, डी क्योंकि प्रेफरेंस में डिविडेंड होता है। तो दिस वे यू कैन कैलकुलेट कॉस्ट ऑफ debt and cost of preference. Now, cost of equity. अभी आप cost of equity का ये formula आप याद रखो, पहले वाला, दूसरा वाला हम बाद में discuss करेंगे. Cost of equity, इसको बोलते हैं dividend growth model. D1, dividend 1 divided by present, मतलब current market price plus G. ठीक है? This way you can calculate the cost of equity. KE, इसको बोलते हैं KE, cost of equity. So remember this formula. Now we are going to start a sum. Clear? आपके exercise के ही sum है, जो हमने करवाए हैं, already हमने करवाए हैं. But we are doing the revision. Now sum number first. This is okay. This is CAPM model. We are going to calculate. ये KE गिनने के लिए use होता है, cost of equity. Cost of equity गिनने के दो formula. ये एक ये है. Dividend growth model, KE is equal to D1 divided by dividend 1 divided by P0 plus G, एक ये है, और एक है CAPM model. ये exam में बहुत कम आता है, but we'll discuss later on how to calculate cost of equity. ठीक है, चलो. Now let's start with the example number 1. The Ease Key Refrigerator company is deciding to issue 20 lakh of rupees 1000. ध्यान से पढ़ना, 20 lakh of rupees 1000, 14%, 7-year debenture. The debenture will have to sold at a discount of, the debenture have to sold at a discount of 3%. Further, the firm will pay an underwriting fees of rupees 3% of the face value. Assume a 35% tax rate. Calculate after tax cost of इश्यू, पहले यहां तक सम करते हैं फिर आगे काम पढ़ेंगे. ठीक है, चलो फिर से एक बार सम पढ़ते हैं, क्या क्या दिया है, मैंने नीचे लिखा हुआ है क्या दिया है. चलो, अब कितने रुपीस का डिबेंचर है, द डिबेंचर हैविंग अ फेस वैल्यू ऑफ 1000, तो 1000 रुपीस का डिबेंचर है फेस वैल्यू, जिसको जो फेस वैल्यू होता है उसको एम मैच्योर वैल्यू भी बोलते हैं. कौन सी वैल्यू बोलते हैं, एम, जो फेस वैल्यू होता है उसको मैच्योर वैल्यू बोलते हैं एम. तो योर एम इज इक्वल टू 1000. 14% डिबेंचर है, 14% मतलब हर साल 14% हमको इंटरेस्ट पे करना है, 14%, तो इंटरेस्ट कितने परसेंट है, 14%. कितने साल का है, 7-year डिबेंचर, तो n इज इक्वल टू 7. चलो, हमको तीन चीज मिल रही, फेस वैल्यू मतलब 1000 का डिबेंचर है, 1000 मतलब उसको मैच्योर वैल्यू भी बोलते हैं, क्योंकि जब मैच्योर होगा तो आपको सेम टू सेम 1000 रुपीज वापस मिलेंगे, दैट्स व्हाई इट्स अ मैच्योर वैल्यू. 14% that is interest, 14% every year company have to pay 14% interest, and 7 years is the maturity period of the debenture. Now, we require to calculate P, that is P0. We require to calculate P. सब में P आपको गिनना पड़ेगा. और P गिनने का formula क्या है? दो तरह से हो सकता है. Either आपको सब में present value दिया हो, present value मतलब current market price. ऐसा भी हो सकता है, हम आगे सम करने वाले, जिसमें आपको डायरेक्टली प्रेजेंट वैल्यू और करंट मार्केट प्राइस दी हो सकती है, लेकिन
अगर आपको प्रेजेंट वैल्यू मतलब पी नहीं दिया है तो आप क्या कर सकते हो, जो फेस वैल्यू है उसमें से जितना भी आपका एक्सपेंसेस अगर सब में दिया है वो माइनस कर देना है, यू विल गेट योर प्रेजेंट वैल्यू। अगेन आई एम रिपीटिंग, आपको प्रेजेंट वैल्यू दिया हो सकता है, नहीं दिया हो तो आप क्या कर सकते हैं, जितना आप फेस वैल्यू में से जितना आपका खर्चा है, खर्चा में क्या हो सकता है, डिस्काउंट हो सकता है एंड अंडरराइटिंग कमीशन हो सकता है, अंडरराइटिंग फीस, डिस्काउंट एंड अंडरराइटिंग फीस, ये आपको माइनस कर देना है। देखो जैसे कि ये सब में कितना परसेंट डिस्काउंट है, 3%, और अंडरराइटिंग फी कितना है, 3%। चलो 3% डिस्काउंट, अभी किसका 3% होगा, 1000 का ना, तो प्रेजेंट वैल्यू कैसे मिलता है, फेस वैल्यू कितना है, 1000 माइनस 3% डिस्काउंट, तो 3% डिस्काउंट मतलब 1000 का 3% मींस कितना हुआ, 30 रुपीज, और 3% और क्या है, अंडरराइटिंग फीस भी आप माइनस कर दो, 33%, मतलब तो 3% मतलब 30, 60 माइनस करेंगे तो आपका प्रेजेंट वैल्यू आएगा 940। याद रखना, अगर आपको पी लाना है तो आपको जो फेस वैल्यू दिया है उसमें अंडरराइटिंग फीस और डिस्काउंट अगर दिया है तो आप माइनस कर दो, ठीक है, यू विल गेट योर प्रेजेंट वैल्यू। सो नाउ लेट्स कैलकुलेट द सम। चलो अभी दो फॉर्मूला थे केडीके, अगर आपको याद है तो केडीके दो फॉर्मूला थे, कॉस्ट ऑफ डेट, हाउ वी आइडेंटिफाई दिस इज कॉस्ट ऑफ डेट, बिकॉज ये डिबेंचर का सम है, ये किसका सम है, डिबेंचर का, तो जब डिबेंचर का सम होता है तो हमको गिनना क्या होता है, कॉस्ट ऑफ डेट, क्या गिनना होता है, कॉस्ट ऑफ डेट। अभी कॉस्ट ऑफ डेट के दो फॉर्मूला है, नंबर वन फॉर्मूला कि अगर आपको एन नहीं दिया है तो ये फर्स्ट वाला फॉर्मूला आएगा, और अगर एन दिया है तो ये सेकेंड वाला फॉर्मूला आएगा। चलो हमको सब में एन दिया है ना 7, तो हमको ये सेकेंड वन फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा। चलो हम फॉर्मूला यूज करते हैं, दिस इज योर कैलकुलेशन। चलो समझो, व्हाट इज द फेस वैल्यू, 1000 जो हमने अभी किया फेस वैल्यू, जिसको क्या बोलते हैं, मैच्योर वैल्यू, कितना इंटरेस्ट रेट है, 14%, एन कितना है, 7, और हमने प्रेजेंट वैल्यू 1000 में से 3% दैट इज 30 हमने एक्सपेंस माइनस किया तो हमारा प्रेजेंट वैल्यू कितना आया, 940। नाउ पुट दिस वैल्यू इनटू फार्मूला, यू विल गेट योर आंसर। लेट्स, व्हाट इज द फार्मूला ऑफ केडी, केडी इज इक्वल टू आई, सो व्हाट इज योर इंटरेस्ट, 14%, 14% मतलब 14 मत रख देना, 14% ऑफ 1000 होता है, फेस वैल्यू पे गिना जाता है हमेशा कोई भी चीज, तो 14% कितना, 1000 का 14%, तो 1000 का 14% कितना होता है, 140 प्लस M, तो हमारा M कितना है, 1000 माइनस P, तो हमारा P कितना है, 940 डिवाइडेड बाय N, तो N कितना है, 7 डिवाइडेड बाय M प्लस P, M कितना है, 1000 प्लस P कितना है, 940 डिवाइडेड बाय 2, ये डिवाइड बाय 2 है। चलो अगर हम 1000 माइनस 940 करेंगे तो कितना आएगा, 60 माइनस 7 करेंगे तो आंसर आएगा 8.57। अगेन आई एम रिपीटिंग, 140 को एज इट इज लिख दो, फिर 1000 माइनस 940 करेंगे तो 60 डिवाइड बाय 7 करेंगे तो 8.57, और 1000 प्लस 940 तो 1940 डिवाइडेड बाय 2 तो आंसर आएगा 970। इसको प्लस करेंगे तो आएगा 148.57 डिवाइडेड बाय 970, सो योर आंसर इज 0.15.1532 इज योर आंसर, that is your cost of debt, we already calculate this sum, huh? Now always KD jo hota hai cost of debt wo always kya hota hai after tax hota hai, to hamara jo answer aaya right hand side hamara answer kitna aaya 0.1532, usme se tax minus karke aapko answer likhna padta hai sirf KD mein baki kisi mein nahi, chalo to कितना है tax minus karne ka formula hai KD 1 minus tax T, ye karenge to tax minus ho jayega, to 1 minus tax kitna tha 35%, तो 0.35, तो 1 माइनस 0.35 दैट इज 0.65 इनटू 0.1532 योर आंसर इज 0.0996 इज योर केडी कॉस्ट ऑफ डेट, और अगर परसेंटेज में लिखना है तो इनटू 100 कर दो, योर परसेंटेज इज 9.96% इज योर कॉस्ट ऑफ डेट। आई होप यू अंडरस्टैंड, क्लियर, सो दिस वे यू कैन कैलकुलेट कॉस्ट ऑफ डेट। अभी हम क्या कर रहे हैं, मैं आपको अलग अलग सब केडी का, केपी का और
का अलग अलग सम करवा रहा हूं, बिकॉज इन वेटेड एवरेज कॉस्ट ऑफ कैपिटल हमको ये सब सम एक साथ में गिनने पड़ेंगे, ठीक है? इसलिए अभी हम आपको अलग अलग सम करवा रहे हैं। नाउ लेट्स, समझना इसमें एन दिया था, नाउ लेट्स कैलकुलेट द नेक्स्ट सम। हाँ, एक और सेम सम में एक आगे भी एक भी चीज पूछा था, क्या पूछा था आगे पढ़ो तो, व्हाट वुड बी द आफ्टर टैक्स कॉस्ट, एक और क्वेश्चन है, व्हाट वुड बी द आफ्टर टैक्स कॉस्ट इफ द डिबेंचर वेर सोल्ड एट अ प्रीमियम ऑफ 30। अभी एक चीज समझो, अगर डिस्काउंट था 3%, याद है 3% डिस्काउंट था, तो डिस्काउंट क्या किया था, माइनस प्रेजेंट वैल्यू लाने के लिए। प्रेजेंट वैल्यू हमने कैसे किया था, तो फेस वैल्यू में से 3% डिस्काउंट और 3% एक्सपेंस अंडरराइटिंग फी माइनस कर दिया था, तो प्रेजेंट वैल्यू मिला था। लेकिन यहां पर प्रीमियम रुपीज 30 है, तो देखो अगर प्रीमियम दिया है तो नाउ लेट्स अंडरस्टैंड द सम। फेस वैल्यू कितना है 1000, इंटरेस्ट कितना है 14%, एन कितना है 7, सब सेम है, बट सिर्फ प्रेजेंट वैल्यू चेंज हो जाएगी। प्रेजेंट वैल्यू कैसे चेंज होगी, 1000 प्लस 1000 प्लस प्रीमियम प्लस हो जाता है, तो 1000 प्लस 30, याद रखना डिस्काउंट माइनस होता है प्रीमियम प्लस होता है, तो 1000 प्लस 30 योर प्रेजेंट वैल्यू इज इक्वल टू 1030। अभी ये लेके आपको सम करना है, सिर्फ पी चेंज होगा। लास्ट सम में पी कितना था 940, देखो लास्ट सम में पी था 940 और ये सम में पी कितना है 1030, इतना चेंज है क्योंकि प्रीमियम था इसलिए ऐड करना पड़ा। चलो देखते हैं एक बार फटाफट, I that is 140 interest 14%, M minus P, M 1000 minus P, P कितना है 1030 divided by 7, 1 by 2, 1000 plus M plus P, P कितना है 1030, तो इसका आंसर आएगा 4.29। लेकिन याद रखना यहाँ पे कैसे क्या होता था प्लस, लेकिन अभी 1000 minus 1030 करेंगे तो आंसर माइनस में आएगा, इसका आंसर किस में आएगा माइनस में, तो माइनस प्लस क्या हो जाएगा माइनस 4.29 डिवाइडेड बाय, इसका आंसर करेंगे 1000 प्लस 1030 डिवाइड बाय 2 तो 1015, योर आंसर इज 0.1337। और हमेशा केडी क्या होता है आफ्टर टैक्स, तो 0.1337 1 माइनस टैक्स, सो टैक्स कितना है 1 माइनस 0.35, तो इसमें से माइनस करेंगे आंसर आएगा 0.0869 और फाइनल आंसर इन 200 तो 8.69। सो दिस इज वेरी सिंपल कैलकुलेशन टू अंडरस्टैंड। नाउ लेट्स अंडरस्टैंड द नेक्स्ट सम, सम नंबर 3। अ कंपनी हैज 1 लाख शेयर ऑफ ₹100 एट पार। समझना, मैं नीचे समझाता जा रहा हूं, 100 एट पार, ये पार का मतलब होता है फेस वैल्यू, कितने रुपीज का ये प्रेफरेंस शेयर है, ये कौन सा शेयर है ध्यान से, प्रेफरेंस शेयर, कितने रुपीज का प्रेफरेंस शेयर है 100 रुपीज का ये, और 100 रुपीज का मतलब उसको फेस वैल्यू बोलते हैं, फेस वैल्यू को क्या बोलते हैं, मैच्योर वैल्यू। प्रेफरेंस शेयर आउटस्टैंडिंग एट अ 9.75% डिविडेंड रेट, तो हमारा डिविडेंड रेट कितना है 9.75%, समझते हो ना, ये प्रेफरेंस शेयर है इसीलिए यहाँ पे इंटरेस्ट नहीं होता है, अगर डिबेंचर का सम होता है तो इंटरेस्ट दिया होता है, लेकिन ये प्रेफरेंस शेयर का सम है तो यहां पे क्या दिया होगा डिविडेंड, क्लियर। देन करंट मार्केट प्राइस, देखो इसमें मार्केट प्राइस दिया है, करंट मार्केट प्राइस ऑफ द प्रेफरेंस शेयर, करंट मार्केट प्राइस ऑफ द प्रेफरेंस शेयर इज इक्वल टू 80, तो आपको पी दे दिया है, कितना दिया है 80। सिंपल, मैंने आपको अभी भी बोला था कि कभी ऐसा भी सम हो सकता है जिसमें मार्केट प्राइस दिया हो, करंट मार्केट प्राइस, तो पी दिया है, लेकिन पी नहीं दिया होगा ना तो आपको एक्सपेंस दिया होगा, अंडरराइटिंग कमीशन एंड डिस्काउंट। अगेन आई एम रिपीटिंग, कोई सम में आपको प्रेजेंट वैल्यू दिया हो सकता है, मोस्टली दिया होगा, लेकिन अगर कोई सम में आपको पी नहीं दिया है प्रेजेंट वैल्यू, तो आपको एक्सपेंस दिया होगा, अंडरराइटिंग फीस एंड डिस्काउंट, तो आपको फेस वैल्यू में से वो एक्सपेंस माइनस करना है, यू विल गेट योर प्रेजेंट वैल्यू। चलो व्हाट इज इट्स कॉस्ट, अभी आपको सिर्फ कॉस्ट बोला है, चलो कैसे पता चलेगा कि कौन सा कॉस्ट है, ध्यान से समझना, तीन टाइप की कॉस्ट हो सकती है, कॉस्ट ऑफ डेब्ट, कॉस्ट ऑफ डेब्ट कब आता है जब डिबेंचर और बॉन्ड हो, कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंस शेयर, तो कॉस्ट ऑफ केपी, केपी कब आता है जब प्रेफरेंस शेयर हो, और केई, कॉस्ट ऑफ इक्विटी कब आता है जब इक्विटी का सम हो, तो ये प्रेफरेंस शेयर का सम है, तो हमको क्या गिनना है केपी। चलो एक क्वेश्चन है, सम में एन दिया है, तो अगर हम सम अब फिर से पढ़ते हैं, अब पढ़ेंगे नहीं, तो अब देखेंगे कि सम में एन ही नहीं है,
तो याद करो कॉस्ट फॉर्मूला, प्रेफरेंस शेयर का फॉर्मूला, उसमें भी दो टाइप के फॉर्मूला थे ना। देखो कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंस शेयर अगर एन नहीं दिया है तो ये फर्स्ट वाला फॉर्मूला आता है डी डिवाइडेड बाय पी जीरो। अगर एन दिया होता तो नीचे वाला फॉर्मूला आएगा। अभी जो हमने किया ना डिबेंचर का, सेम टू सेम है। देखो सिर्फ आई की जगह पे क्या है, डी है। देखो कॉस्ट ऑफ डिबेंचर या कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंस शेयर, के डी एंड के पी दोनों सेम है, ठीक है। चलो अभी ये सब में हमको क्या नहीं दिया है, एन नहीं दिया है, एन नहीं दिया है तो सिंपल फॉर्मूला क्या आएगा, के पी इज इक्वल टू डी डिवाइडेड बाय पी जीरो। चलो कितना डिविडेंड है, 9.75%। किसका करेंगे, फेस वैल्यू ना, तो फेस वैल्यू तो 100 ही है, तो 9.75% 100 का कितना होता है, सेम 9.75 डिवाइडेड बाय प्रेजेंट वैल्यू 80। सो योर आंसर इज 0.1219, परसेंटेज में करेंगे तो इनटू 100 12.19। इसमें से टैक्स माइनस नहीं होता है, टैक्स सिर्फ केडी में से ही माइनस होता है। तो दिस वे यू कैन कैलकुलेट केपी। अगर ये सब में एन दिया होता, सिर्फ एन, एक ही चीज नहीं है जो एन, अगर एन दिया होता ना तो वो बड़ा वाला फॉर्मूला आता, 1/2 वाला, ठीक है, जो हमने केडी में किया सेम टू सेम। नाउ लेट्स कैलकुलेट नेक्स्ट एग्जांपल। दिस इज एन इलस्ट्रेशन जो भी मैंने करवाया है। अभी हम के ई गिन रहे हैं, ध्यान से देखना थोड़ा स्पीड में। कॉस्ट ऑफ इक्विटी, हाउ टू कैलकुलेट कॉस्ट ऑफ इक्विटी, सम पढ़ो। एन ऑर्डिनरी शेयर selling at a current market price of rupees 120 and paying a current dividend of rupees 9 per share, which is expected to grow at a rate of 8%. Now, one by one, we are going to understand. An ordinary share, this is ordinary share, that is equity share, selling at a current market price of rupees 120. Kaun si market price pe selling ho raha hai? करंट मार्केट प्राइस एट रुपीज, ये सेलिंग एट अ करंट मार्केट प्राइस का मतलब होता है प्रेजेंट वैल्यू। अभी इतने रुपीज में सेल हो रहा है, अभी इतने रुपीज में सेल हो रहा है मतलब अभी उतना उसका उतना प्राइस है। सो योर पी इज इक्वल टू 120 एंड पेइंग अ करंट डिविडेंड ऑफ रुपीज 9। करंट डिविडेंड को हम क्या बोलते हैं, डी जीरो 9। याद है डिविडेंड में दो चीज आती है, डी जीरो एंड डी वन। करंट डिविडेंड को बोलते हैं डी जीरो, और नेक्स्ट ईयर डिविडेंड और एक्सपेक्टेड डिविडेंड को क्या बोलते हैं, D1। फिर से बात समझाता हूं। अगर सब में करंट डिविडेंड लिखा हो या लास्ट ईयर का डिविडेंड लिखा हो, सब में करंट ईयर डिविडेंड लिखा हो या लास्ट ईयर का डिविडेंड लिखा हो तो आपको D0 लिखना है, और अगर सब में नेक्स्ट ईयर का डिविडेंड लिखा हो, एक्सपेक्टेड डिविडेंड लिखा हो तो D1 दिया होगा, ऐसा समझना है। तो यहाँ पे करंट डिविडेंड दिया है, दैट इज D0 इज इक्वल टू 9, which is expected to grow. Grow मतलब growth कर रहा है। कितने परसेंट से grow कर रहा है? 8. So your G is equal to 8. Calculate cost. और ये क्या है? Ordinary share है, equity share है। तो आपको cost किसका गिनना है? Cost of equity. तो उसका formula अलग है अभी। Cost of equity का क्या formula है? KE is equal to D1, ये dividend 1 है, dividend 1 divided by P0 प्लस जी। अगेन आई एम रिपीटिंग, कॉस्ट ऑफ इक्विटी का फॉर्मूला है, हर बार यही यूज होगा, याद रखना कॉस्ट ऑफ इक्विटी में D1, दिस इज डिविडेंड 1 डिवाइडेड बाय P0 प्लस जी। चलो हमारे पास D1 नहीं है, D0 है, ये D1 है, हमारे पास D1 नहीं है, हमारे पास क्या है, D0। तो हमको पहले क्या करना पड़ेगा, D1, ये D1 का फॉर्मूला है राइट हैंड साइड। व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ D1? D1 इज इक्वल टू D0 in bracket 1 plus G. So what is our D0? D0 is equal to 9 in bracket 1 plus G. हम G क्यों ऐड करते हैं, क्योंकि ग्रोथ होता है। D0 मतलब आज का डिविडेंड है, D0 का मतलब आज का डिविडेंड है, हमको D1 चाहिए, D1 मतलब नेक्स्ट ईयर का डिविडेंड चाहिए, एक्सपेक्टेड नेक्स्ट ईयर का। तो जो 9 रुपीज डिविडेंड था उसमें हमने 8% ग्रोथ ऐड कर दिया, 8% मतलब 8% से ग्रो करेगा। ये जो ग्रोथ रेट होता है ना वो डिविडेंड का ही होता है, हमको सब में 8% ग्रोथ रेट दिया है, ये किसका ग्रोथ होता है, तो डिविडेंड का ही ग्रोथ रेट होता है, ठीक है। तो 8% से ग्रो करेगा, तो आज 9 रुपीज है, और नेक्स्ट ईयर क्या होगा, तो 9 रुपीज प्लस 8% इंक्रीज होगा ना, तो 8% इंक्रीज होगा तो कितना होगा, 9.72, मतलब 1.08 into 9, 9.72, ये नेक्स्ट ईयर का डिविडेंड है D1।
तो रख दो 9.72 डीवन डिवाइडेड बाय पी जीरो. व्हाट इज योर पी जीरो? 120 प्लस जी. जी इज इक्वल टू 8%. 8% 0.08. कभी भी 8 कभी नहीं लिखते परसेंटेज में. 0.08. सो अगर इसको डिवाइड करेंगे 9.72 डिवाइड बाय 120 प्लस 0.08, योर कॉस्ट ऑफ इक्विटी इज 0.161. पॉइंट में इनटू 100 करेंगे तो योर कॉस्ट ऑफ इक्विटी इज इक्वल टू 16.10. योर कॉस्ट ऑफ इक्विटी इज इक्वल टू 16.10%. ठीक है. सो दिस वे यू कैन कैलकुलेट थ्री डिफरेंट टाइप ऑफ कॉस्ट. वन, फर्स्ट सम हमने जो किया वो था कॉस्ट ऑफ डेप्ट. याद रखना, जब आप कॉस्ट ऑफ डेप्ट करते हो तो एट द एंड ऑफ सम यू नीड टू माइनस टैक्स, देन कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंस शेयर गिना हमने, और हमने अभी गिना कॉस्ट ऑफ इक्विटी. ठीक है. अभी मैं आपको एक कॉस्ट ऑफ इक्विटी का एक और सम करवाता हूं. ठीक है, अलग टाइप का, थोड़ा डिफरेंट सम नंबर है. एग्जाम्पल नंबर 4 देखना. अभी यहां थोड़ा चेंज है, ये कॉस्ट ऑफ इक्विटी है पर थोड़ा चेंज है. अ फर्म हैज 80 लाख ऑर्डिनरी शेयर आउटस्टैंडिंग. द करंट मार्केट प्राइस इज ₹25 एंड द बुक वैल्यू इज ₹18 पर शेयर. द फर्म अर्निंग पर शेयर इज 3.16 एंड डिविडेंड पर शेयर इज 1.44. हाउ मच इज द ग्रोथ रेट अज्यूमिंग दैट द पास्ट परफॉर्मेंस विल कंटिन्यू. पहले क्या पूछा है, हाउ मच इज द ग्रोथ रेट, तो आपको ग्रोथ रेट फाइंड करने के लिए बोला है. कैलकुलेट द कॉस्ट ऑफ इक्विटी कैपिटल. क्या कैलकुलेट करना है? कॉस्ट ऑफ इक्विटी की. अभी देखो, कॉस्ट ऑफ इक्विटी में दो टाइप के सम हो सकते हैं. कभी कभी वो एग्जाम में ऐसे स्मॉल सम भी पूछते हैं, 4 मार्क्स में, ऐसे जो अभी हमने किए 4 मार्क्स में. जरूरी है कि बड़ा सम हो. अगर बड़ा सम आया तो 8 मार्क्स में आएगा WACC का, लेकिन ये छोटे सम आएंगे तो 4 मार्क्स के आए, जो बहुत सिंपल है. ठीक है. अभी कॉस्ट ऑफ इक्विटी में दो टाइप के सम हो सकते हैं. कि ये फॉर्मूला जो हमने किया, डायरेक्ट सब कुछ आपको डायरेक्टली दिया है. कॉस्ट ऑफ इक्विटी, डिविडेंड, D1, P0 प्लस G, सब कुछ दिया था. D1 नहीं दिया था, वो सब हमने गिन दिया सिर्फ. इन शॉर्ट सब कुछ, P दिया है, G दिया है, डिविडेंड भी दिया है. लेकिन ये जो सम है अभी जो हम कर रहे हैं, इसमें आपको S में से कुछ भी नहीं दिया है सिवाय के डिविडेंड. आपको डिविडेंड नहीं दिया है. इन शॉर्ट G नहीं दिया होगा सम में. क्या नहीं दिया होगा? G. ये सम ऐसा है जिसमें जी नहीं दिया होगा. वो लास्ट सम जिसमें था, जी दिया था तो हमने डायरेक्टली सम कर दिया, लेकिन जी नहीं दिया है तो आपको पहले जी कैलकुलेट करना पड़ेगा. ठीक है. और जी नहीं दिया है तो सम में क्या दिया होगा, पढ़ो चलो फिर से. द करंट मार्केट प्राइस ऑफ ₹25. व्हाट इज द करंट मार्केट प्राइस? करंट मार्केट प्राइस का मतलब होता है प्रेजेंट वैल्यू 25. ठीक है. द बुक वैल्यू इज ₹18. तो बुक वैल्यू BV इज इक्वल टू 18 रुपीज, ये पर शेयर होता है. The firm earning per share is ₹3.16, EPS 3.16, and dividend per share. ये dividend per share मतलब D0 लिखते हैं हम. ये D0 क्यों? Dividend per share मतलब current dividend है. ये next year का dividend नहीं है. Dividend per share मतलब current year का dividend है 1.44. ये चार चीज आपको दी है. Present value, that is current market price 25, book value 18, earning per share 3.16 and dividend per share 1.44. ये आपको दिया है. ठीक है. नाउ चलो, यही फॉर्मूला, ये फॉर्मूला देखो, सेम टू सेम फॉर्मूला वी हैव टू यूज फॉर कॉस्ट ऑफ इक्विटी. बट एक चीज है कि सम में क्या नहीं दिया होगा? जी. ठीक है. चलो, सम में जी नहीं दिया है तो आपको पहले जी गिनना पड़ेगा. जी का फॉर्मूला है ROE इनटू बी. ये फॉर्मूला क्यों होता है वो भी हमने समझा हुआ है, बट वी आर currently we are not discussing because of time. So what is the formula of G? ROE into B. अभी अब देखो, सब में हमको ऐसा कुछ दिया है, ऊपर सब में क्या क्या दिया है? Present value P0, book value EPS and D0. हम, लेकिन G का formula क्या है? ROE into B. B मतलब retention. ना हमको ROE दिया है, ना हमको B दिया है. तो ये दोनों पहले गिनना है, फिर G के formula में लिखना है. याद रखना, जी गिनने के लिए ROE into B चाहिए, लेकिन ROE और B पहले आपको गिनना पड़ेगा. What is the formula of ROE? ROE का formula है EPS divided by book value. What is your EPS? 3.60 divided by book value 18. So your ROE is equal to 20.2. मतलब return on equity 20% हुआ. हो गया ROE? ROE रख दो 0.2.
और बी बी का फॉर्मूला है ईपीएस माइनस डी जीरो डिवाइड बाई ईपीएस, तो हमारा ईपीएस कितना है 3.60 माइनस डी जीरो डिविडेंड कितना है 1.44 और डिवाइडेड बाय ईपीएस 3.60, तो बी कितना आएगा 0.6, तो रख दो 0.2 इनटू 0.6, सो योर ग्रोथ रेट इज 12%, 0.12 का मतलब होता है 12%। चलो लेकिन अभी सब में डी जीरो दिया है, लेकिन हमको तो चाहिए क्या डी वन, तो पहले डी वन तो लाना पड़ेगा ना फॉर्मूला में रखने के लिए। चलो डी वन का फॉर्मूला है डी जीरो वन प्लस जी, तो डी जीरो कितना है 1.44 वन प्लस जी, तो वन प्लस जी जी कितना आया 0.12 आया ना, तो 1.12, सो योर आंसर इज 1.61। तो रख दो यहाँ पे देखो डिविडेंड 1.61 डिवाइडेड बाय प्रेजेंट वैल्यू 25 दिया है प्लस जी जो हमने अभी गिना 0.12, ये आपको आंसर आएगा 0.1844 और इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे तो इनटू 100 कर दो 18.44%। सो दिस वे यू कैन कैलकुलेट कॉस्ट ऑफ इक्विटी। तो कॉस्ट ऑफ इक्विटी में दो टाइप के सम आ सकते हैं, नंबर वन जिसमें आपको डायरेक्टली जी दिया हो सकता है, ऐसा समझो अभी हमने इससे पहले किया, लेकिन ऐसा भी समा सकता है कि जिसमें आपको जी नहीं दिया है। फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड टू कैलकुलेट जी बाय यूजिंग द फॉर्मूला आरओई इनटू बी, तो पहले आपको आरओई गिनना है ईपीएस डिवाइडेड बाय बुक वैल्यू, देन यू हैव टू कैलकुलेट बी ईपीएस माइनस डी जीरो डिवाइडेड बाय ईपीएस, देन पुट आरओई इनटू बी इन जी फॉर्मूला, यू विल गेट योर जी, देन इट्स सेम सम एज इट इज लास्ट टाइम दैट वी कैलकुलेटेड। क्लियर? सो दिस वे यू कैन कैलकुलेट कॉस्ट ऑफ डेब्ट, कॉस्ट ऑफ इक्विटी एंड कॉस्ट ऑफ प्रेफरेंसेस।